सबसे पहले हर्ट साउंड शुरू करते हैं। हर्ट साउंड बेसिकली सब लोगों को पता है कि दो नॉर्मल हर्ट साउंड होते हैं और दो एबनॉर्मल हर्ट साउंड, या कभी कभी S3 कुछ कंडीशंस के अंदर नॉर्मल साउंड होता है। तो कब कब प्रोड्यूस होता है ये इंपॉर्टेंट है, इसको समझते हैं। फर्स्ट हर्ट साउंड प्रोड्यूस प्राइमरली बाय द क्लोजर ऑफ द AV valve एंड द इवेंट्स दैट अकम्पनी द क्लोजर। मीन्स जो पहला हर्ट साउंड होगा, फर्स्ट हर्ट साउंड, जिसको S1 से डिनोट किया जाता है, वो एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व के क्लोज होने के टाइम प्रोड्यूस होगा। एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व अगर हम देखें इस डायग्राम के अंदर, एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व कहाँ होगा हमारा? अ, ये देखिए, इससे ऊपर वाला जो पोर्शन है ये एट्रिया है, और नीचे की तरफ है ये वेंट्रिकल है। जो ब्लू कलर से शो हुआ है वो राइट साइड है, और जो रेड कलर से या पिंक कलर से थोड़ा शो है वो लेफ्ट साइड है। तो एट्रियो वेंट्रिकुलर का मतलब एट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में जो वाल्व होगा उसको हम एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व बोलेंगे। तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व में कितने वाल्व हो रहे हैं? दो वाल्व हैं, सभी को दिख रहा। एक तो ये वाला वाल्व है, और दूसरा वाल्व कौन सा है? ये वाल्व है। तो जो राइट साइड में राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल के बीच में जो वाल्व है उसको हम कौन सा वाल्व बोलते हैं? उस वाल्व का नाम क्या है? उसको ट्राइकस्पिड वाल्व बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ट्राइकस्पिड वाल्व। तो मीन्स दिस वाल्व इज कॉल्ड ट्राइकस्पिड वाल्व। ओके, इस वाले को क्या बोलते हैं? इस वाले को सभी पता है, जो लेफ्ट एट्रियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में होता है उसको मिट्रल वाल्व बोलते हैं। मिट्रल वाल्व। तो इन दोनों को मिलाकर क्या बोलते हैं? इन दोनों को, जो ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वाल्व को हम एक साथ अगर बोलना हो तो एक वर्ड में हम एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व बोल सकते हैं। मींस राइट एट्रिया, लेफ्ट एट्रियम, और इन दोनों के बीच में जो वाल्व होगा दोनों को मिला करके एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व बोलेंगे। इसमें स्टूडेंट याद ये रखना है कि कभी भी ओपन होने की वजह से नॉर्मली कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं होगा। जब भी कभी साउंड प्रोड्यूस होगा तो वो किसकी वजह से होगा? वाल्व के क्लोज होने की वजह से प्रोड्यूस होगा। तो अभी हमें सही है। समझ आया कि फर्स्ट साउंड जो प्रोड्यूस हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा? एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व की वजह से हो रहा। मीन्स ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड या मिट्रल वाल्व के क्लोज होने की वजह से। ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है जिसको हम अभी ECG के अंदर भी समझेंगे। कौन से पॉइंट पे कई बार एग्जाम में ना बहुत घुमा करके पूछा हुआ है, इसलिए इसके कॉन्सेप्ट को हम लोग बहुत आज डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे, आगे भी आने वाला है। इसमें स्टूडेंट स्प्लिटिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें, स्प्लिटिंग के बारे में इसलिए हम लोग डिस्कस भी बहुत ज्यादा नहीं करेंगे। स्प्लिटिंग क्या होता है? स्प्लिटिंग बोलते हैं कि जो ट्राइकस्पिड वाल्व है एंड बाइकस्पिड वाल्व या मिट्रल वाल्व, दोनों के क्लोज होने में थोड़ा सा टाइम होता है। मीन्स ऐसा नहीं होता कि एक ही साथ दोनों बंद होते हैं, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड, बल्कि थोड़ा सा डिफरेंस होता है। क्यों ऐसा होता है? हम सब लोगों को पता है, अगर ये हमारा हार्ट है, हार्ट के अंदर कितने चेम्बर होते हैं? 4 चेम्बर है। ये राइट एट्रियम है। तो आप सब लोगों को पता है कि जो SA नोड होता है वो कहाँ पर लोकेटेड है? स्टूडेंट्स, किसी को याद है SA नोड? राइट एट्रियम। राइट। करेक्ट, राइट एट्रियम में होता है। तो इसी वजह से जब राइट एट्रियम में होगा तो सबसे पहले जो इंपल्स जनरेट होगा यहां से वो राइट साइड में पहले पहुंचेगा, और लेफ्ट साइड में थोड़ा सा डिले होता है। हालांकि दोनों सिंसेशियम होते हैं। सिंसेशियम का मतलब, सिंसेशियम बोलते हैं कि जब एक साथ दोनों काम करे तो उसको हम बोलते हैं सिंसेशियम है। ठीक है। जैसे मैं और अबरार सर हमेशा साथ में घूमते थे तो हम दोनों एक जैसा सिंसेशियम, मीन जो फंक्शनली एक साथ काम करे दैट इज कॉल्ड सिंसेशियम। तो एक्चुअली ये दोनों एक साथ काम करते हैं, लेकिन राइट साइड में ऐसे नोड होने की वजह से ये वाला जो वाल्व है ये थोड़ा पहले क्लोज होता है, ट्राइकस्पिड वाल्व। लेकिन इतना ज्यादा नहीं कि इसमें कोई डिफरेंस हो जाए, इसमें कोई अलग अलग आपको साउंड प्रोड्यूस महसूस हो, एक ही साउंड आपको महसूस होगा। लेकिन अगर इन दोनों के यार बीच में स्क्रीन पे डिले, सर कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। स्क्रीन पे नहीं दिखाई दे रहा ना बेटा? अच्छा, मैं एक बार क्लोज करके दोबारा से इसको शेयर करता हूँ तो शायद दिख जाए।
कभी कभी होता है जब लेट ज्वाइन करते हो ना आप, तो वो नहीं दिख पाता है। मैं इसको दोबारा से एक बार शेयर करता हूँ। अभी दिख रहा है मेहताब? अभी जिनको नहीं दिख रहा था, अभी दिख रहा है? यस नो बोल दो दिख ताकि हम रहा आगे बढ़े। दिख रहा है सर। ओके गुड। हम लोग हाँ स्प्लिटिंग की बात कर रहे थे, तो स्प्लिटिंग में ये बता रहा था कि ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड में थोड़ा सा डिले होता है, लेकिन इतना ज्यादा नहीं कि वो अलग अलग साउंड प्रोड्यूस होने लग जाए। लेकिन कभी कभी एबनॉर्मल कंडीशन में इन दोनों के बीच का ड्यूरेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, तो उसको हम स्प्लिटिंग S1 साउंड के नाम से बोलते हैं। तो S1 के अंदर स्प्लिटिंग एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन S2 आगे जो आने वाला है सेकेंड हर्ट साउंड, उसके अंदर स्प्लिटिंग ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बट हमें कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि स्प्लिटिंग कहते किसको है। ओके, इसके कैरेक्टरिस्टिक के बारे में पढ़ते हैं। द इंटेंसिटी ऑफ द फर्स्ट हर्ट साउंड इज इन्फ्लुएंस्ड बाय, किन किन के जरिए से फर्स्ट हर्ट साउंड की इंटेंसिटी मुतासिर होगी, इन्फ्लुएंस होगी। नंबर वन, position of the mitral leaflets of on at the onset of ventricular systole। मीन्स जब ventricular systole हो रहा होगा, ventricular systole के शुरू होने के टाइम, मैं हमेशा आपको एक ये हार्ट का चारों चेंबर बना के रखता हूं ताकि आपको दिमाग में एक आ रहा हो। वेंट्रिकुलर सिस्टोल का मतलब ये वाले वेंट्रिकल हैं, इसके अंदर कंट्रैक्शन हो रहा होगा। उस टाइम पे मिट्रल लीफलेट्स की पोजीशन, मिट्रल लीफलेट्स मीन्स ये वाले जो वाल्व हैं, इसके अंदर जो लीफलेट्स हैं, जो कस्प होते हैं, बाई कस्प मीन्स दो कस्प होते हैं, उनकी पोजीशन के बुनियाद पे फर्स्ट हार्ट साउंड की इंटेंसिटी इन्फ्लुएंस हो सकती है। ओके, सेकेंड, rate of rise of the left ventricular pressure pulse। मीन्स लेफ्ट वेंट्रिकल का जो वो है प्रेशर पल्स है, उसके राइज का रेट क्या है, मीन्स वो कितने तेजी के साथ उसके अंदर प्रेशर बढ़ रहा, तो उसकी वजह से भी डिपेंड कर सकता है फर्स्ट हार्ट साउंड के इंटेंसिटी में। देन थर्ड है कि प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ स्ट्रक्चरल डिजीज ऑफ द मिट्रल वाल्व। मिट्रल वाल्व जो कि ये है बाइकास्पिड वाल्व, इसके अंदर अगर कोई भी स्ट्रक्चरल एबनॉर्मेलिटी हो रही है, चाहे वो स्टेनोसिस हो जाए, मिट्रल स्टेनोसिस, या रिगर्जिटेशन होने लग जाए, मिट्रल रिगर्जिटेशन, तो उसकी वजह से, उसके एबनॉर्मेलिटी की वजह से अगर कुछ है, तो उसमें भी साउंड के इंटेंसिटी में कुछ डिफरेंस आएगा, जो अभी हम लोग आगे डिस्कस भी करने वाले हैं। तो उसकी वजह से इंटेंसिटी में प्रॉब्लम आ सकती है। दूसरा, अमाउंट ऑफ टिश्यू, एयर एंड फ्लूइड बिटवीन द हार्ट एंड स्टेथोस्कोप। मीन सपोज करो चेस्ट पे हमने स्टेथोस्कोप लगाया, लेकिन कोई बंदा बहुत ही ज्यादा मोटा है और बीच में फैट बहुत ज्यादा इकट्ठा हो गया होगा उसके चेस्ट के पास, तो क्या फैट क्या होता है, इंसुलेटर का काम करता है, तो वो साउंड जो प्रोड्यूस हो रहा है वो हम स्टेथ के थ्रू उतना अच्छे से नहीं सुन सकते। या इसी तरह से किसी के लंग के अंदर पानी भर गया है, पेरिकार्डियल इफ्यूजन हो गया, या फिर हार्ट के कार्डियम उसके अंदर इफ्यूजन हो गया, फ्लूइड का अकुमुलेट हो गया, तो उसकी वजह से क्या होगा, हार्ट एंड स्टेथोस्कोप में बीच में वाटर आ जाएगा, या थोड़ा सा दूर हो जाएगा हमारा स्टेथोस्कोप हार्ट से, तो उसकी वजह से साउंड में प्रॉब्लम, मतलब साउंड उतने अच्छे से कंडक्ट नहीं कर पाएगी, तो भी इंटेंसिटी में फर्क होगा। लेकिन उसके अपोजिट अगर बात करें, तो कोई दुबला पतला बंदा है जिसके बिल्कुल एकदम से थिन है, चर्बी नहीं है बिल्कुल, तो होगा क्या कि जैसे ही उसका हार्ट सिस्टोल कंट्रैक्ट करेगा, तो फौरन से ही साउंड प्रोड्यूस होगा, मींस वाल्व बंद होगा तो साउंड प्रोड्यूस होगा, वो आसानी से स्टेट के थ्रू लाउडर वे में हम लोग सुन सकते हैं। तो ये भी डिफरेंस प्रोड्यूस करेगा, फ्लूइड है या एयर है, या अमाउंट ऑफ टिश्यू मींस पतला है, दुबला है, फैट एक्यूमुलेट हो गया, तो इन सब की वजह से इस वन के इंटेंसिटी के ऊपर डिफरेंस आ सकता है। तो इसमें हमें याद कैसे कैसे करना है, देखो हम रट के नहीं याद कर सकते इसको, इसलिए कि आगे आने वाला जो बहुत सारे कॉजेस बताने वाला है, पर हमें दिमाग में क्या रखना है, हमें ये सोचना है कि जब भी कभी भी स्टेथ और हर्ट साउंड, हर्ट के बीच में अगर कोई चीज आ रही होगी, तो इसका मतलब कि साउंड कैसा हो जाएगा, लाउडर होगा और सॉफ्टर हो जाएगा। अगर आपके स्टेथ और हर्ट के बीच में अगर कोई भी टिश्यू, एयर या कोई भी इस तरह की चीज आ रही है, तो हार्ट का जो साउंड है या जो हम लिसन करेंगे S1,
हार्ड साउंड, तो वो लाउडर होगा या सॉफ्ट होगा, स्लोअर होगा, कैसा हो जाएगा स्टूडेंट्स? सॉफ्टवेयर। हाँ, नॉर्मल सी बात है कि वो हम उतने तेजी के साथ नहीं सुन सकते, तो हम ये अपना एक कॉन्सेप्ट बना लेंगे और इसी कॉन्सेप्ट के बेसिस के ऊपर हम आगे भी आने वाला है उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। कई बार एग्जाम में इस तरह से पूछता भी है। कैसा पूछेगा? इस तरह से पूछ सकता है कि लाउड एस वन के कौन कौन से कॉजेज हो सकते हैं, या इसी तरह से सॉफ्ट एस वन के कौन कौन से कॉजेज हो सकते हैं। सबसे पहले हम लाउड एस वन के कॉजेज देखते हैं, आपको खुद ही समझ आ जाएगा। देखो, टैकीकार्डिया है, अगर टैकीकार्डिया है मीन्स जो हमारा हार्ट रेट है वो बहुत तेजी के साथ हो रहा है, बहुत मतलब जल्दी जल्दी बहुत तेजी के साथ हार्ट बीट हो रहा है, टैकीकार्डिया, तो उसमें लाउडर एस वन प्रोड्यूस होगा। इसी तरह से हाइपर काइनेटिक सर्कुलेशन, हाइपर काइनेटिक बोलते हैं कि जब हाइपर काइनेटिक बिहेवियर या सर्कुलेशन हम उसको बोलते हैं जिसके अंदर ओवर एक्टिविटी होती है, जो ज्यादा काम करता है या ज्यादा ओवर एक्टिविटी हो जाती है। तो सर्कुलेशन बहुत ज्यादा अगर होगा, हाइपर काइनेटिक सर्कुलेशन होगा, तो उस टाइम पे भी लाउडर एस वन प्रोड्यूस होगा। उसी तरह से मिट्रल स्टेनोसिस विथ मोबाइल वाल्व वाल्व, ये हमें समझना है। सबसे पहले हम यहीं पे स्टेनोसिस समझते हैं एंड रिगर्जिटेशन समझ लेते हैं ताकि आगे का कॉन्सेप्ट आसान हो जाए। देखो बच्चों, स्टेनोसिस एंड रिगर्जिटेशन, ये दो टर्म्स है जो हम क्लियर करते हैं ताकि आगे हम डायरेक्टली बोलते चले जाएं। सबसे पहले स्टोनोसिस, स्टोनोसिस किसको कहते हैं? स्टोनोसिस बोलते हैं, जैसे सपोज करो कहीं पे स्टोन रखा हुआ है, ऐसा कोई स्टोन, भारी सा स्टोन इस तरह से रखा हुआ है, और यहाँ से पानी का फ्लो है, पानी का फ्लो है, और स्टोन पूरी तरह से हटा नहीं, तो क्या पानी बहुत तेजी के साथ आ पाएगा? उतने अमाउंट के अंदर नहीं आ पाएगा। तो स्टोनोसिस बोलते हैं कि अगर वाल्व के ओपन होने में कुछ प्रॉब्लम हो जाए, ठीक है, तो अगर वाल्व के ओपनिंग में प्रॉब्लम हो रही है, वो पूरी तरह से ओपन नहीं हो रहा वाल्व, तो उस कंडीशन को हम स्टेनोसिस बोलते हैं। ठीक है, जबकि रिगर्जिटेशन किसको बोलते हैं? रिगर्जिटेशन बोलते हैं, रिगर्जिटेशन का मतलब होता है वापस होना। जैसे कभी कभी हम लोग बहुत ज्यादा खाना वाना खा लेते हैं, तो क्या करता है कि जो फूड कंटेंट है हमारे वापस में इसोफेगस के अंदर, मतलब वापस दोबारा मुंह में आ जाता है, रिगर्जिटेट कर जाता है, वापस आ जाता है। तो वापस कब आएगा? जब वाल्व, जो दो चेंबर है इसके बीच में जो वाल्व है ये पूरी तरह से बंद नहीं हो, तो ही तो रिगर्जिटेट करेगा। तो रिगर्जिटेशन किससे ताल्लुक हुआ? कि वाल्व अगर पूरी तरह से क्लोज नहीं होगा, वाल्व की क्लोजिंग पूरी तरह से नहीं होगी, तो रिगर्जिटेशन कहलाएगा। और अगर वाल्व पूरी तरह से हटेगा नहीं, तो उसको हम स्टेनोसिस के टर्म से जानते हैं। अब वो अलग अलग वाल्व के पास होगा तो हम उसको अलग अलग नाम दे देंगे। अगर ट्राइकस्पिड में होगा तो ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस कहलाएगा, अगर बाइकस्पिड में होगा या मिट्रल में होगा तो उसको बाइकस्पिड या मिट्रल कहेंगे। बट हमें ये दो टर्म हमेशा के लिए समझना है। स्टेनोसिस, स्टोन से याद रखना कि अगर स्टोन बीच में रुकावट हो जाए तो पानी का फ्लो नहीं होगा, तो इसलिए स्टोनोसिस याद रखना है कि इसमें पूरी तरह से वाल्व ओपन नहीं हो रहा है। ओपन नहीं होगा तो जो यहाँ से फ्लूइड आ रहा है वो नैरो वाल्व के थ्रू पास करेगा, तो उसको हम स्टोनोसिस बोलेंगे। रिगर्जिटेशन का मतलब वाल्व पूरी तरह से क्लोज नहीं हो रहा, जब क्लोज नहीं होगा तो इसमें से पानी वापस जाने का डर रहेगा, वापस रिगर्जिटेट कर जाएगा, तो उसको हम रिगर्जिटेशन कहेंगे। ये दो कॉन्सेप्ट समझ आया? तो फिर हम आगे बढ़ते हैं, इसलिए कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे बहुत ज्यादा आने वाला है स्टेनोसिस एंड रिगर्जिटेशन, और सर इससे एक बार और रिलेटेड रिपीट हर, कर दीजिए। ओके बाबू, हर साल ही इससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आता ही आता है, तो इसलिए हमें इसको अच्छे से समझना है। फिर से एक बार समझाता हूँ, स्टेनोसिस एंड रिगर्जिटेशन में इस दफा डायग्राम भी बना देता हूँ। रिगर्जिटेशन, एक चेंबर बना दिया बस मैंने, और इसके बीच में एक लीफलेट्स या इस तरह का वाल्व है। ओके, अब मैं ये बता रहा हूं कि हम स्टेनोसिस किसको कहेंगे। स्टेनोसिस बोलते हैं कि जब
वाल्व पूरी तरह से ओपन नहीं हो। तो जब वाल्व पूरी तरह से ओपन नहीं होगा तो यहाँ से जो ब्लड फ्लो कर रहा है उसके फ्लो में प्रॉब्लम होगी, वो पूरी तरह से फ्लो नहीं करेगा, या कंपेरेटिवली कम ओपन एरिया से फ्लो करेगा, तो उसमें साउंड एक प्रोड्यूस होगा जो हम लोग बाद में डिस्कस करने वाले हैं। अभी हमें याद रखना है कि अगर ओपनिंग में प्रॉब्लम होगी वाल्व के तो हम उसको स्टेनोसिस कहेंगे, जबकि रिगर्जिटेशन उसके अपोजिट है। रिगर्जिटेशन किसको बोलते हैं? कि वाल्व पूरी तरह से क्लोज नहीं हो, ओपन तो हो जा रहा है बट पूरी तरह से क्लोज नहीं हो रहा है। मीन्स ये वाल्व थोड़ा सा ऐसा खुला रह जा रहा, पूरी तरह से क्लोज नहीं हो रहा। जब क्लोज नहीं होगा तो यहाँ से ब्लड वापस ऊपर वाले चेम्बर में पहुंच जाएगा, तो उसको हम रिगर्जिटेशन कहेंगे। अभी समझ आया? स्टेनोसिस मीन्स वाल्व पूरी तरह से ओपन नहीं हो, रिगर्जिटेशन मीन्स वाल्व पूरी तरह से बंद नहीं हो, वापस चला जाए। सबको क्लियर है ये दो टर्म? यस सर। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, मिट्रल स्टेनोसिस लाउड S1 का हम लोग डिस्कस कर रहे थे, कब कब होगा? मिट्रल स्टेनोसिस विथ मोबाइल वाल्व। अगर जो वाल्व है अगर मोबाइल है मीन्स अपनी जगह से हरकत कर रहा होगा, अपनी जगह से हटा मूव कर रहा होगा, और तो उस कंडीशन में लाउड S1 प्रोड्यूस होगा। अभी मिट्रल के साथ स्टेनोसिस लगा हुआ है तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ जो बाइक का स्पीड है, चार चेंबर हुए ना हमारे, तो ये है लेफ्ट एट्रियम और ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, तो इन दोनों के बीच में जो वाल्व है इस वाल्व को बोलते हैं मिट्रल वाल्व या बाइकास्पिड वाल्व। तो ये वाल्व क्या होगा? पूरी तरह से ओपन नहीं हो रहा, तो इसको हम मिट्रल स्टेनोसिस कहते हैं। तो लाउड S1 कब प्रोड्यूस हो रहा? जब मिट्रल स्टेनोसिस हो, साथ में मोबाइल वाल्व हो, मीन जो वाल्व है कास्प है वो अपनी जगह से मूव कर रहा हो, तो उस टाइम पे लाउड S1 प्रोड्यूस होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। देन शॉर्ट PR इंटरवल, अगर PR इंटरवल शॉर्ट हो तो उस टाइम पे भी लाउड S1 प्रोड्यूस होगा। हम लोग ECG भी डिस्कस करेंगे 2-3 लेक्चर के बाद, तो इसको मैं जस्ट थोड़ा सा बस बता के आगे निकलता हूँ ताकि ECG में डिटेल डिस्कशन करेंगे, बट अभी समझ लेना है। देखो, ओके, ये P वेव है। कौन सा वाला P वेव है? इससे मैं लिख देता हूँ, ये P वेव है और ये R वेव है। ओके, P वेव किस चीज को बताता है? P वेव बताता है एट्रिया को, इन दोनों के सिस्टोल को P वेव डिनोट करता है। एट्रियल कंट्रैक्शन या एट्रियल सिस्टोल इज डिनोटेड बाय द P। ओके, और R वेव किसको डिनोट करता है? वेंट्रिकल कंट्रक्शन या वेंट्रिकल के सिस्टोल को R वेव डिनोट करता है। ओके, ये तो सबको समझ आ रहा है? जी। गुड, यस सर। ठीक है। अभी PR इंटरवल कम हो गया। PR इंटरवल शॉर्ट कब होगा? जब ये है हमारा SA नोड और यहाँ पे AV नोड है, इसके बाद मतलब परकंची फाइबर, देन राइट बंडल ब्रांच, लेफ्ट बंडल ब्रांच होता है, जिसको बिल्कुल घबराना नहीं है, ये हम आगे पढ़ने वाले हैं। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में जो कंडक्शन जा रहा है उसमें बहुत ही कम टाइम लग रहा है, वो बहुत ही तेजी के साथ पहुंच जा रहा है, तो उस कंडीशन में भी लाउडर S1 प्रोड्यूस होगा, साउंड जो होगा वो बहुत लाउड होगा। और ये कब हो सकता है? बहुत सारे इसमें केस में हो सकता है। एक सिंपल सा केस बता रहा हूँ, अगर हार्ट रेट हमारा बढ़ जाएगा, हार्ट रेट नॉर्मली 72 के बजाय किसी का अगर 120 हो गया हो, 110 हो गया हो, तो क्या होगा कि बहुत ही कम टाइम में PR इंटरवल कम हो जाएगा, बहुत ही कम टाइम में तेजी के साथ कंट्रैक्ट करेगा, तो यहां से यहां तक इंपल्स पहुंचने में जितना नॉर्मल टाइम लगता था उससे बहुत कम टाइम लगेगा, तो वो शॉर्ट PR इंटरवल कहलाएगा। उसकी वजह से लाउडर S1 साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मिक्सोमा ऑफ द लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम के अगर मिक्सोमा हो जाए तो भी ये कंडीशन होगा। मिक्सोमा किसको बोलते हैं? मिक्सोमा कहते हैं कि प्राइमरी ट्यूमर ऑफ द हार्ट इज कॉल्ड मिक्सोमा। मीन्स प्राइमरी तौर पर सबसे पहले अगर हार्ट के अंदर
कोई भी ट्यूमर किसी तरह का प्रोड्यूस हो रहा है तो वो मिक्सोमा कहलाएगा। वो सेकेंडरी नहीं होना चाहिए। सेकेंडरी का मतलब ये है कि कहीं दूसरे जगह पे कोई ट्यूमर हुआ, फिर वहां से इंफेक्शन आके हमारे हार्ट को मुतासिर कर दे, हार्ट को अफेक्ट कर दे, तो वो सेकेंडरी ट्यूमर कहलाता है। ऐसा नहीं है, इसमें ट्यूमर हमारे हार्ट के अंदर ही, हमारे नहीं, अल्लाह ना करे, किसी के भी हार्ट के अंदर ही प्रोड्यूस होता है तो उसको मिक्सोमा कहते हैं। तो अगर लेफ्ट एट्रियम में कोई मिक्सोमा हो जाए तो उसकी वजह से लाउडर S1 प्रोड्यूस होगा। उसके अलावा मिट्रल वाल्व प्रोलैप्स सिंड्रोम, अगर कुछ इस तरह का सिंड्रोम है, मिट्रल वाल्व प्रोलैप्स कर जाए तो उसकी वजह से भी लाउडर S1 होगा। प्रोलैप्स, मिट्रल वाल्व प्रोलैप्स में क्या होता है समझ लेते हैं, कोई बहुत मुश्किल नहीं है। देखो, इसमें बच्चों याद ये रखना है, ये समझना ये है कि जो वाल्व होता है, वाल्व का काम क्या है? वाल्व का बेसिकली काम ये है कि ये एक डायरेक्शन में फ्लो को मेंटेन करके रखता है, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फ्लो को जाने देता है। इसे सपोज करो इस तरह का हमने वाल्व बनाया है, ये वाला वाल्व, इसको देखना, इस वाले वाल्व को देखना, यहाँ पे जो मैं इशारा कर रहा हूँ। तो अब इसमें क्या होगा कि ऊपर से फ्लो होगा, इधर से इधर तो ब्लड आ जाएगा, लेकिन इस साइड से इधर नहीं जाएगा, इसलिए कि फौरन से बंद हो जाता है, तो बंद होने की वजह से ये वापस नहीं जाएगा आसानी के साथ। लेकिन अगर इसी का डायरेक्शन ऐसा हो जाए कुछ, तो अभी क्या होगा, इधर से ऊपर से नीचे की तरफ नहीं आ सकता, लेकिन नीचे से ऊपर की तरफ वाल्व जा सकता है। तो मीन्स कस्प जिस तरफ पॉइंटेड होगा, उधर की तरफ ब्लड का फ्लो होगा, है ना, इधर की तरफ ब्लड का फ्लो होगा। हम क्या डिस्कस कर रहे हैं, प्रोलैप्स में क्या हो जाता है, क्या कस्प इस तरफ होने के बजाय जो नॉर्मल कंडीशन में होना चाहिए, वो कस्प अपोजिट साइड में किसी एबनॉर्मेलिटी की वजह से उधर चला जाता है, तो उसको हम प्रोलैप्स बोलते हैं। तो अगर मिट्रल वाल्व प्रोलैप्स कर जाए तो उसकी वजह से भी साउंड कैसा होगा, लाउडर S1 आएगा। देन थीन चेस्ट वॉल, जो हमने बात करी, थीन चेस्ट वॉल होगा तब भी साउंड बहुत ज्यादा सुन सकते हैं, इसलिए कि बीच में जो इंसुलेटर है, फैट नहीं है, डायरेक्टली हमारा स्टेथोस्कोप से मतलब हम रखेंगे तो आवाज ज्यादा सुन सकते हैं। जबकि बीच में अगर फैट वगैरह कुछ आ जाए, या टिश्यूज को, मोटे लोग हों, एक्सरसाइज करते हो, तो उसमें साउंड थोड़ा सा स्लो स्लो आएगा। ये तो लाउड की बात करी। अब सॉफ्ट, इसी के अपोजिट हम कर लेंगे तो वो सॉफ्ट S1 समझ आ जाएगा। जैसे पेरिकार्डियल इफ्यूजन, पेरिकार्डियम के अंदर अगर इफ्यूजन, पानी का कलेक्शन हो जाए तो सॉफ्ट साउंड होगा। या इसी तरह से मिट्रल रिगर्जिटेशन, याद रखना है स्टूडेंट्स कि कभी भी स्टेनोसिस, रिगर्जिटेशन में लाउड S1 प्रोड्यूस नहीं होगा, रिगर्जिटेशन में हमेशा ही सॉफ्ट S1 आएगा। लेकिन स्टेनोसिस में दोनों चीजें हैं। स्टेनोसिस में क्यों दोनों चीजें, एक तो हमने यहां पढ़ा मिट्रल स्टेनोसिस में लाउड है, और सॉफ्ट भी स्टेनोसिस में हो सकता है, बट कौन से कंडीशन में, मिट्रल स्टेनोसिस के, मिट्रल स्टेनोसिस विथ इमोबाइल लीफलेट्स, अगर उसके जो कास्प हैं, उसमें कास्प के अंदर जो लीफलेट्स होते हैं अगर वो इमोबाइल है, तो उस कंडीशन में सॉफ्टर S1, सॉफ्ट S1 होगा। लेकिन अगर मोबाइल वाल्व है तो फिर लाउड S1 प्रोड्यूस होगा। इसी तरह से हमने शॉर्ट पीआर इंटरवल यहाँ पे लाउडर में पढ़ा था, इसका अपोजिट प्रोलॉन्ग्ड पीआर इंटरवल हो तो सॉफ्ट S1 प्रोड्यूस होगा। इसी तरह से लेफ्ट बंडल ब्रांच अगर ब्लॉक हो तो सॉफ्ट S1 प्रोड्यूस हो सकता है। देन मायोकार्डाइटिस के कंडीशन में, इसी तरह से मायोकार्डियल इंफाक्शन या थिक चेस्ट वॉल या इम्फाइजिमा के कंडीशन के अंदर सॉफ्ट S1 प्रोड्यूस होगा। तो ये कुछ हम याद कर सकते हैं और थोड़े से अपना लॉजिक अप्लाई करके हम इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं कि कब किस कंडीशन में लाउडर होगा, किस कंडीशन में सॉफ्टर S1 होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं।